अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। मैं हूं नूर अंबर और आपको अपने चैनल में वेलकम करती हूं। तो आज मैं नुस्खा बनाने जा रही हूं। ये नुस्खा उन ख़वातीन के लिए है जिनको हमल में खांसी बहुत ज़्यादा होती है। तो सबसे पहले मैंने फ्राई पैन लिया है और इसको मैंने गरम कर लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 टेबल स्पून खसखस। तो खसखस को मैंने धोकर और साफ़ करके रखा हुआ है। तो इसको मैंने इतना भूनना है कि ये लाइट ब्राउन हो जाए। जिन ख़वातीन को हमल में खांसी बहुत ज़्यादा होती है, ये उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। तो ये नुस्खा आप पहले 3 मंथ इस्तेमाल नहीं कर सकती, उसके बाद ही आप इसको यूज़ कर सकती हैं। तो इसके 1 वीक के इस्तेमाल से खांसी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो ये आपने रात को इस्तेमाल करना है और सोते टाइम आपने इसको लेना है और इसके बाद आपने पानी नहीं पीना। तो हमारी खसखस ब्राउन हो गई है, लाइट ब्राउन हो गई है। तो मैं इसको उतार लूँगी और मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। और ये देखें तैयार हैं। अभी 1 टेबल स्पून ही आपने लेनी है, ज़्यादा नहीं लेनी, क्योंकि 1 टेबल स्पून 2 दिन के लिए काफ़ी हो जाएगी। तो इसको आपने जब भी बनाना है फ्रेश बनाना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको 2 दिन इस्तेमाल कर सकते हैं, 2 दिन से ज़्यादा नहीं। तो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का नुस्खा। कैसा लगा आपको, मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मिलती हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।